देखिए, जब किसी भी सोसाइटी में आप देखते हैं अगर एक तरह का अनफेयर ट्रीटमेंट या उसको ज्यादा, बहुत ज्यादा हैवी वर्ड है अत्याचार, लैक ऑफ बेटर वर्ड जो बढ़ जाता है, तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से तो वोल्केनोज उठते ही हैं। तो मैं बहुत ही ज्यादा एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड कह लीजिए, कन्वेंशनल फैमिली सिस्टम में ट्रैप थी, सोसाइटी में ट्रैप थी। इसके बारे में मैंने काफी विस्तार में हमेशा बात की है और किस तरह से मेरे लिए अलग रूल्स थे घर में, बॉयज के लिए अलग थे, चाहे वो एवरी चॉइस, चाहे वो कितने बजे मार्केट जाना हो, किस तरह के कपड़े पहनने हो या फॉर व्हाटएवर। तो आई थिंक ये एक कलेक्टिव कॉन्शियसनेस होती है जो हर नारी के अंदर हमेशा आप देखते आए हैं, चाहे वो आपकी माता हो या आपकी दादी हो या आपकी बहन हो। और कहीं ना कहीं या तो पता नहीं ईश्वर आपको चुनता है या आप खुद वो बनते हैं, एक फेस बनते हैं आप उसका। और इट इज फॉर्चुनेट एंड अनफॉर्चुनेट बोथ, एंड यू कैन लुक एट इट इन बोथ वेज कि मैं ही क्यों बनी हो, यू नो, टू डिस्प्ले ऑल द इन। जैसे आपने कहा कि मैं बहुत छोटे शहर से हूँ, वो हिमाचल प्रदेश, यू नो, आई वॉज वन ऑफ दोज वेरी फर्स्ट पीपल टू कम आउट एज अ वुमन फ्रॉम अ वेरी कंजर्वेटिव एरिया। तो मैंने जैसे कहा, इसमें अच्छा भी है और बुरा भी है, और किस तरह का मुझे चीजों को सहन करना पड़ा, मैंने उसकी काफी विस्तार से बात की है। बट हैविंग सेड दैट, मैं ये मानती हूँ कि ऐसा नहीं है कि जैसे एकता जी हो गए, उनके अनुभव कुछ अलग रहे हों, यू नो, चाहे एक मेल डोमिनेटेड वर्ल्ड में एक अपना नई जगह बनाना। और यू नो, आई हैव जस्ट डन अ फिल्म लाइक द लाइफिंग, तो हर एक वुमन की एक अपनी जर्नी है और उनकी एक अपनी यू नो स्टोरी है, ऑब्स्टिकल्स हैं। एंड एट द सेम टाइम, लुक, हियर वी आर टुडे, व्हाट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट आई थिंक इन द नेम ऑफ वुमन एम्पावरमेंट इज द स्पिरिट ऑफ एवरी वुमन टू सपोर्ट अनदर वुमन, यू नो। What I really admire about our boss lady here is that her ability to admire another strong woman and being strong herself, and yet she has that admiration and she has that collaborative, supportive spirit for all the girls around her. And that's why she deserves to be where she is, and I'm so fortunate to be working with her. It's the same for me, same for me. To work with a woman like Kangana, but anyway, now it's open to you guys. Thank you, because this is such an interesting project to make your digital debut with. And the second question is, as a celebrity, as an actor, many would want to step out from the controversial image, but you maintain that, be it your tweets or FIRs, as you rightly mentioned on the stage. Does it get disturbing emotionally, personally, mentally, when you are facing so many controversies, or have you accepted that this is part and parcel of your life? Sanat, I think both the questions are quite similar, right? About controversies. First was just in the observation. Whether do I attract them or whether, you know, they attract me. Well, it's the same question about controversies. You know, I can't speak on the behalf of controversies. I would like to believe that I am very focused, and I would want to just, you know, have the good part of every situation and not be bothered about the bad part. That's the deal every human wants, right? I don't want to go through the mess. I just want the good part. That's not how life works, right? Life works in a different way. If you want the good part, you've got to deal with the bad part also. And I don't mind. I don't mind dealing with the shit if I want to be on top. Also, another question for Ekta and Kabir. Given the amount of FIR word was mentioned on the stage, was there a programming plan to make it more controversial, to make that noise needed? In the last 2 years, I don't know one celebrity who's not heard the word legal, FIR. So, I mean, maybe it was in the back of our heads that we are coming up with a reality show that is about putting people in prison, because prison, bail, FIRs, legal fees. So the doctors and the lawyers were the only ones happy in the last 2 years. So frankly, and a lot of respect for the doctors and a lot of fear for the lawyers.
सो एक बात तो सही है कि ये एक वर्ड जो है ना, ये छोटे से छोटे कस्बे में, छोटे से छोटे जो शहर में, नॉर्मली भी आपको सबसे बड़ी धमकी अगर कोई देना चाहता है वो ये होता है, लॉकअप में डाल दूंगा, लॉकअप में डाल दूंगा, तेरे पे FIR निकालूंगा। तो ये जो है ना एक मासी रियलिटी शो है फॉर भारत, फॉर इंडिया। क्या है, हम बॉम्बे में रह के इंडिया को भूल गए हैं, और भारत के शोज भारत के लोगों से बनने चाहिए। सो फॉर श्योर इट वॉज अ रियलिटी शो दैट टू पीपल क्रिएटेड ऑन देयर ओन, और दो लड़कों ने बनाया, और हमने बोला कि हम ये बनाएंगे, क्योंकि क्यों जाके इंटरनेशनल फॉर्मेट्स खरीदे जब हमारे देश में इतना टैलेंट है। अब थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्सी आएगा, थोड़ा सा डर भी लगेगा, और ये वर्ड जो हमने बहुत 2 साल से इतना सुना है अब हमारे जहन में बैठ गया है, और हमारे एंकर पे भी बहुत सारे FIRs है। सो सॉरी बट ये वर्ड हम कॉन्स्टेंटली यूज कर रहे हैं, बट फॉर वॉट एवर पर्सनली आई एम सपोज टू बी वेरी वेरी केयरफुल, बिकॉज मेरे मॉम डैड बहुत डर रहे हैं कि मैं ये शो लॉन्च कर रही हूँ। बट आई ऑलवेज से डर के आगे जीते और जीत के आगे जीते हैं डर। Okay, a little bit adding to Ekta's the question that you'd asked about FIRs and being in a prison. Honestly, I feel that people who pretend to be goody two shoes, and people, our society has always encouraged a kind of slimy, sly, you know, people and their behavior. This show is going to encourage honest people, people who are transparent, who dare to be who they are. They do not live two-faced lives. So our winner is not going to be the quintessential goody-two-shoe, he or him, her. It's going to be a person who is truly honest. Whether he or she is likable or not likable, that person does not carry the burden of being liked or not liked. You know, this is the new culture we need to develop in this country. Because I feel there is a lot of caginess in our society. You know, anybody that who speak, you know, people tell me, but tum to aise bol dete ho na, such aise matlab aur kaise bolna hota hai? You know, how do you speak? How else do you speak? Why it has to be this a warning before everything that is so inevitably obvious? Why there has to be, everybody has to have double face, and why do we always encourage people who are just so too good to be true? You know, I think with this show, why we are testing people in the face of temptations or morality or delving their deeper secrets or whatever, is because we want to bring about a culture of people who are honest, who are real, and who dare to be themselves. Also, another question, Kangna. Lot of people. Can I just say one thing? Please. सवाल हिंदी में करें, हम थोड़ा सा हिंदी में वार्तालाप करें तो बेटर रहेगा, बिकॉज हम चाहते हैं कि हमारे जो सारे भारत के डिफरेंट जर्नलिस्ट ने ज्वाइन किया है तो एटलीस्ट 70% हिंदी रखें। थैंक यू। कंगना, बहुत सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ऑलरेडी होस्ट हो चुके हैं, सलमान खान, अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, आप किसे आपका कॉम्पिटिशन समझते हो, और किसी को देखा, इवन करण जौहर इज अ होस्ट, आपने किसी को देखा या किसी से इंस्पिरेशन लिया, स्पेशली आप किसको कंपटीशन समझते हैं? मैं आपको लगता है किसी से इंस्पिरेशन ले सकती हूँ? नो, आई थिंक मुझे किसी से इंस्पिरेशन लेने की जरूरत नहीं है, स्पेशली बिकॉज जब आप एक रियलिटी शो होस्ट करते हैं, आप अपने आप का ही, यू नो, बेसिकली यू हैव टू बी योरसेल्फ। तो you know, I think it's not in my character to try and copy anyone. So it is, no, never, below my dignity to want to copy anyone. Kangna inspiration nahi leti hai, Kangna perspiration bahut deti hai. Kangna ji, namaste, Rekha Khan, aapke right. रेखा जी, मैं एक्चुअली काफी दिनों से सोच रही थी कि मुझे भी OTT पे किसी तरह से पार्टिसिपेशन करना है। जैसे आपने देखा होगा कि पिछले कुछ सालों में इट्स बूमिंग एंड कितना इम्पोर्टेंट हो गया है ये प्लेटफॉर्म, मगर मुझे कुछ क्लैरिटी नहीं थी कि व्हाट डू आई डू। तो एकता जी ने मुझे इस बात को लेकर फोन किया और उन्होंने कहा कि वी शुड डिवेलप समथिंग, और मुझे ये आइडिया बहुत अच्छा लगा, क्योंकि
मेरे जितने भी किरदार होते हैं उनमें कोई ना कोई बहुत ही ज्यादा लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर मैं प्ले करती हूँ, चाहे वो तलाइवी हो या मणिकर्णिका हो, कुछ ना कुछ ना तेजस हो या धाकड़ हो, लेकिन मुझे कभी मेरे लेवल पे लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का मौका नहीं मिलता। एक मौका था ट्विटर पे, वो उन लोगों ने बैन कर दिया। तो आई मिस इंटरेक्टिंग विद पीपल जैसे मैं हूँ, यू नो। तो आई थिंक अगर ये और जो ये होस्ट करना और लोगों के साथ में एकदम इन्वॉल्व होना एज कंगना नॉट एज अ कैरेक्टर, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं भी कुछ ना कुछ एक नया कुछ करने की कोशिश कर रही थी। फिल्मों के वही किरदार, वही सब एक इंसान, यू नो, यू गेट अ बिट स्टैग्नेटेड, यू वांट टू जस्ट डू अदर थिंग्स आल्सो। और बिकॉज एकता जी, इनका अपना एक विजन है, यू नो इनका एक अपना विजन है और एक अपनी एक क्रेडिबिलिटी है जिसके साथ ये आती हैं, और इंडिया की वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोड्यूसर है। तो मैंने इनको कहा कि देखिए आप डेवलप कीजिए और फिर देखते हैं कैसा बनता है। बट इन्होंने इतना अच्छा कॉन्सेप्ट बनाया है, एंड आई थिंक दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई वाज लुकिंग फॉर। एका जी, आपसे भी मेरा एक सवाल है, आपको भी बहुत बधाई। कंगना के बारे में तो सब जानते हैं कि वो कितनी बेबाक है, कितनी पावर पैक परफॉर्मेंस देती है, लेकिन उसके साथ ही उनके साथ एक टैग हमेशा चलता रहता है, कॉन्ट्रोवर्सी क्वीन। तो क्या ये सारी चीजें थी, मतलब बहुत इंडस्ट्री में बहुत ही कमाल की एक्ट्रेसेस हैं, कंगना भी है नो डाउट, लेकिन कंगना को ही चुनने के लिए आपके जहन में क्यों आया? मैं आपको एक सवाल पूछूंगी वापस, तो आप उसका जवाब देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, बोल पूछिए। आप अगर एक रियलिटी शो बना रही हैं जी, और उसमें आप एक इंडियन कॉन्सेप्ट बना रही हैं, आपके पास कोई इंटरनेशनल बैकिंग नहीं है, आपने डिसाइड किया कि हमारे देश में प्रॉब्लम है कि हम हर चीज बाहर से करते हैं, मेड इन इंडिया बोलते करते नहीं है, यू नो, और आप खुद एक गुड पार्टनर के साथ एक फैंटास्टिक रियलिटी शो बनाएंगे, इस इंडस्ट्री में आप किसके पास जाएंगी? कंगना रनौत। आपने मेरा सवाल का जवाब दे दिया। नहीं, ये तो मेरा जवाब है, मैं आपका जवाब चाहता हूं। आपका जवाब मेरा जवाब एक ही है। ऐसा कोई नाम नहीं है इस इंडस्ट्री में जिसका इतना बड़ा मासी अपील है। मैं चाहती हूँ कि शो बेबाक हो, शो में एंकर बेबाक हो। मैं आप सबके साथ इसलिए बैठी हूँ बिकॉज मैं चाहती थी कि कहीं ना कहीं हम सब ये बात तो जान लें कि बहुत सालों से आई फील, मैंने तो पर्सनली कोई रिस्क लिया ही नहीं है। साउथ इंडस्ट्री में सब इतने सारे रिस्क लेते हैं, हॉलीवुड में इतने रिस्क हैं, इट्स टाइम हम लोग हिंदी इंडस्ट्री में थोड़े सारे रिस्क लें। तो मुझे डेफिनेटली ये शो बनाना था। मैक्सिमम क्या होगा कि ये हिट नहीं होगा, फ्लॉप हो जाएगा, और वो ठीक है, बट नहीं ट्राई करना कुछ नया, वो मुझ में, मैं बहुत बोर हो गई हूँ, वो सब नहीं कर सकती मैंने। सो डेफिनेटली देर वॉज नो अदर नेम इन दिस इंडस्ट्री दैट आई वुड डू दिस शो इट एक्सेप्ट फॉर कंगना रनौत। हाय करण, दिस इज माय क्वेश्चन इज फॉर यू। सो एमएक्स गेम्स हैज गेन पॉपुलैरिटी। या दैट्स अ फर्स्ट, थैंक यू फॉर द क्वेश्चन, दैट्स आउट ऑफ लेफ्ट फील्ड फ्रॉम ऑल ऑफ व्हाट वी हैव बीन डिस्कसिंग, बट आई थिंक यू नो, लेट मी आंसर इट इन टू वेज। एक तो यू नो, वी आर फॉर्चुनेट टू हैव रीच, वी बीन टॉकिंग अबाउट मेड इन इंडिया, वी बीन टॉकिंग अबाउट स्मॉल टाउन इंडिया, वी बीन टॉकिंग अबाउट भारत, एंड आई थिंक द वन थिंग दैट वी ब्रिंग टू द टेबल ओवर हियर इज आवर रीच। हमारे 100 करोड़ डाउनलोड हो चुके हैं, 30 करोड़ हमारे मंथली यूजर्स हैं इंडिया में, 30 करोड़, दैट्स अ वेरी वेरी लार्ज पार्ट ऑफ आवर कंट्री। सो फॉर समथिंग लाइक दिस टू गो देयर, इट रिक्वायर्ड, you know, it required someone like Kangana to step up, but someone like Ekta to mastermind this, and we happen to be in the right place and to provide the platform to do it, which we're very excited about. Aur as you saw lockup game ki baat kari hai, to ye jo show, I think for the first time ye reality show actual reality ko reflect kar raha hai. Hamare pichle 2 saal ki reality, I think two things have been said today in all the conversation that have really struck me. One is something that Ekta said, which was, listen, it's been 2 years, hum sab basically ghar mein baithe hain, locked up hain, matlab ab ghar mein band hona is no longer innovative, ab jail mein jana hoga. The second thing is something that that Kangana just said, life is changing, culture is changing, what was
always about fantasy is becoming a little bit more about reality, right? Transparency, honesty, reality. And we want to give our consumers, whether via watching, interacting with a live stream, predicting, playing along, participating in a game, all these avenues to do it. So you will see this on MX not just as content, as an episode, but I see our live streams bhi dekhenge. Iske aap entire gaming avatar dekhenge, some of which you saw today. But that is something that we do bring to the table. Gaming is a very important part of our business. And by the way, जिंदगी बदल दी है सर। हम यहाँ बैठे हैं और इतने लोग मुझे दिख रहे हैं, मुझे लग रहा है मेरे लिए पार्टी हो रही है। पहली बार मैं इतने लोगों के साथ बैठी हूँ, मुझे इतनी खुशी हो रही है और शौक भी, और डर भी लग रहा है मेरा मास्क का है। आप लोग ब्लॉक करने वाले हो, आर दे गोइंग टू बी कॉमन मैन कंटेस्टेंट्स और सेलिब्रिटीज? सेलिब्रिटीज कोई नाम है? मैं आपको, कंगना ने अभी डिसाइड किया है कि वो किसको जेल भेजना चाहती है और किसको लॉकअप में रखना चाहती है। well, ऐसा नहीं है कि मैं सबकी बैंड बजाऊंगी। आई एम श्योर देयर विल बी पीपल हु विल डिजर्व माय लव अफेक्शन एंड देयर विल आल्सो बी दोज हु विल डिजर्व यू नो व्हाट दे गेट। सो मोस्ट डेफिनेटली द शो इज ऑल अबाउट हैविंग दैट एंगेजमेंट एंड हैविंग that excitement, and that's why we are doing it. And I am hoping to make some friends, some enemies. Like I said, this will be one of not those where we will moral policing them, you know, that you were the fighter or you were not the fighter, why did you have that argument or why. That is not going to be my parameter of deciding who is a better human being. In my eyes, the one who chooses to accept oneself, no matter who you are, but you choose to be yourself, that I would consider that person as the most appropriate behavior. All right, we'll just come back to you. We have a question from... To kind of, you know, put a side of my own there, what I would want to reflect from this show is a certain conduct of a contestant, which will be a reflection of who I am. Like I've been saying that a person who chooses to be himself, herself, a person who's not regretful or not ashamed of whoever he is or she is, that kind of a person would you would see that I have utmost respect for. And that would, I won't say that it wouldn't reflect something about me, but it would reflect a lot more about the contestants and the culture that I want to encourage. You know, that even if you are an ambitious person, a go-getter, a homosexual, a fighting hog, whatever you are, you know, but you've got to be honest with who you are and put yourself out there with all your honesty. Even if you are dishonest, put it out there with your honesty that you are a crooked human being. You might be the winner. All right, so this is what I hope to encourage through this show. Thank you. And herself. She has the privilege, the platform, and I can't promote her from here. Sit down.
All right. So we have a question from Chandigarh. Ganga, this one's for you. Shaina hai, Dainik Bhaskar se. She wants to know, unhone kuch non-fiction jo shows hai, unke hosts ke naam liye hai. Amitabh Bachchan sahab, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Ranveer Singh. Unke presentation style mein, if you had to rate them, kaise rate karengi, ye pooch rahi hai. I haven't seen any of these shows, to be honest. And I don't think I have the credential to rate Mr. Bachchan. Others, I don't know. I haven't seen the shows. Which one is it? Ranveer Singh, Shah Rukh Khan, Salman Khan. Yeah, I haven't seen those shows. And of course, Salman sir is a senior, so right. Is Shah Rukh Khan. And Ranveer is a contemporary, so I would see and I would rate him. Thank you so much, Shahid Afri Bahafi. Yes, we'll take a question from Mumbai. Rahul? Mike Offer. Mike Dadubai. Hi, Nikhil. So, my question is for you. This concept is. No, because I don't see any other common ground. I'm an actor, and of course, he's a very successful producer. I have just produced one film. So, maybe in fashion, he's also a fashionista, and I'm also a fashionista. So maybe that way we can compete. There is no other way we can compete. Hosting. Oh yeah, he has hosted the show. Yeah, of course I'll see it and I'm sure I'll have things to learn. एकता जी जब इवेंट शुरू हुआ तो जाहिर सी बात है लॉकआउट की बात हो रही थी या फायर की बात हो रही थी इससे जाहिर होता है कि इससे डर आपको नहीं है कंगना जी को भी नहीं है और शो का टाइटल भी जब अनाउंसमेंट की बात हो रही थी तो फियरलेस था तो किसी भी चीज से डर तो है नहीं कुछ ऐसा है आप दोनों को जिस चीज से डर लगता हो आप दोनों अपना अपना बताइए मुझे अंधेरे से डर लगता है कोरोना से डर लगता है अब हार गया हो गया और सबसे बड़ा डर लगता है कि मैं बोर हो जाऊंगी लाइफ में बोर नहीं होना है और लाइफ बहुत ही लास्ट 2 साल में बोरियत हमको सिखा कर गई है कि अगर आप जिंदगी में कुछ नया नहीं करोगे तो जिंदगी कुछ नया करके आपको घर में बिठा देंगे That's a very good observation. That's wonderful, huh? That is amazing observation. Hi, कंगना जी, आपको किससे डर लगता है? यार, मेरे मम्मी पापा अलाउ नहीं करेंगे अगर मैं मम्मी पापा से पूछती नहीं और घर में रवि नहीं होता मैं तो बहुत खुशी खुशी चली जाती कंगना के लॉकअप में मुझे कोई डर नहीं है हाय एकता हाय हाय दिस इज जर्नलिस्ट पूजा सामन जी मोहो हो रहा है आपको पूछने का हालांकि इन्होंने कहा है कि टाइम खत्म होने जा रहा है नहीं एक्चुअली हम 5 क्वेश्चन करेंगे बट 5 कंगना आंसर करेगी मैं नहीं करूँगी मेरी सवाल का जवाब दे दीजिएगा कॉन्ग्रेचुलेशंस बहुत अच्छा और यूनिक कॉन्सेप्ट है इंटरेस्टिंग है आई एम क्वाइट श्योर कि हर घर में इसको पसंद किया जाएगा फिल्मों की बढ़ती कॉम्पिटिशन और खासकर ऐसा लगने लगता क्यों आप ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट करते हैं देखिए हम यहाँ पे अपनी फिल्म प्रमोट कर रहे हैं अपनी सॉरी शो प्रमोट कर रहे हैं उनकी अपनी टीम से प्रमोट करने के लिए यहाँ पे उनको प्लांट मत कीजिए है ना वो लोग अपने अपने शोज करेंगे अपने प्रेस के आप यहाँ पे क्यों प्लांट कर रहे हैं उनके क्वेश्चन उनका कुछ किसी फिल्म का इस ओटीटी शो से लेना देना ही नहीं है एकता मैम भावना आई एम सो सॉरी भावना अगेन दिस साइड जस्ट बिकॉज वी आर ऑन द सेम सब्जेक्ट आई वॉन्टेड टू क्लैरिफाई समथिंग दैट व्हाइल आई डिड टेक एन एग्जाम्पल ऑफ दीपिका देयर वाज द इंटेंशन वाज नॉट टू प्रमोट एनी फिल्म यू ऑफ कोर्स यू नेम द फिल्म नाउ यू आर ऑल्सो नेमिंग अ फिल्म यू आर ऑल्सो नेमिंग अ फिल्म विच इज कमिंग यू आर ऑल्सो नेमिंग अ फिल्म ऑब्वियसली यू आर बीइंग प्लांटेड बाय द पीआरस ऑफ द सेम फिल्म पीपल अरे यार हम इतने भी तो नादान नहीं है ना बट आप एक्सप्लेन तो कर दीजिए ना मुझे आई एम नॉट सेइंग कि आप डू इट आप डू इट सो No, no, do it outside. I'll stop here. I'll engage with you for 45 minutes. Amazing. Thank you so much, ladies and gentlemen. You guys have been wonderful. I think one more question we can do about lockup. Yeah, for lockup, yes. Ekta ma'am. Nobody's stopping you from lockup. I mean, they have. Okay, now get started. But Kamna, all I wanted you to say, or to, it's a different press conference, my friend. I understand. Sorry. Ekta ma'am, I have the mightiest respect for all of you there. But the tone in which I got an answer for, which was something very generic at that point, for a woman who has been looked
upon by the industry. I just felt it was a little condescending on her part. I'm so sorry. She didn't mean that. I just want to say, at this point, lockup की इधर बात करेंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा because हमारा शो आ रहा है. And you know, this is an old trick. Last time I was banned by the media in the same press conference. It didn't lead to anything. So please have a seat. I am having my seat, Kamuna. Don't worry about that. But I am saying that you can be a little polite like Ekta ma'am has been, you know. Ekta ma'am, I have a question. जब शो की फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन जब शो की बात चल रही थी तब तीन नाम सामने आए थे शिल्पा शेट्टी करीना कपूर एंड प्रियंका चोपड़ा तो जब नाम सामने तो पीआर की तरफ से नाम सामने आए थे तो इज इट लाइक प्रमोशन के चक्कर में मीडिया को यू नो मिसगाइड किया जा रहा है कौन है पीआर इस शो का कौन है आगे आओ जवाब दो मुझे नहीं पता बॉस